हेलो गाइस, आज हम आपके लिए लेके आए हैं HP का 400F मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। ये इतना बिंदास कीबोर्ड है। मैं HP का लैपटॉप इस्तेमाल कर रहा हूँ, इस पर गेमिंग कीबोर्ड है। साथ में अगर आप एक शॉपकीपर भी हो, शॉप पे चलाना हो, या साइबर कैफ़े हो, या इंटरनेट कैफ़े हो, या कोई CSC सेंटर हो, या जनसेवा केंद्र हो, ये आप सबके बजट में प्लस आप सबकी इतनी हेल्प करने वाला कीबोर्ड है। मैं भी एक CSC सेंटर संचालक हूँ, मुझे इसकी खासियत पता है, इसीलिए ही मैंने अपने सेंटर के लिए इस कीबोर्ड को मंगाया है। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, आप सबके सामने अनबॉक्सिंग वीडियो। ये मुझे वैसे तो 2500 रुपये इसकी MRP है, और ये मैंने अमेज़ॉन से बाय करा। ये 2000 रुपये के आसपास मुझे लगा पड़ा, और ऑफ़र के हिसाब से आता जा इसके रेट ऊपर नीचे होते रहते हैं। ये इसका बिल है, ये अमेज़ॉन से ही परचेज करा है। इन दोनों को हम अभी साइड में रखेंगे। अब आपको अनबॉक्सिंग करके अंदर का व्यूज़ दिखाते हैं, ये कीबोर्ड कैसा है अंदर से। पैकिंग बहुत अच्छी दी है, ऐसी पैकिंग देखने को बहुत अच्छा मिलेगा। और इस की का जो इसकी की है ना, उसका कोई जवाब लाजवाब है। ये इसका की होल्डर है, की निकालने के लिए। अगर आपका की गंदा हो जाए, कुछ उसे निकालना हो बाहर, ये उसके थ्रू आप इसे पकड़ के निकाल सकते हैं। और इसके अंदर हमें कीबोर्ड मिलता है। कीबोर्ड थोड़ा हैवी वेट है और प्लस मेटल है। एक इसके अंदर मेन्यू कार्ड है, प्रोडक्ट नोटिस है, HP सपोर्ट है, और HP वारंटी कार्ड है। इसे हम बाकी साइड में रखते हैं, और कुछ नहीं है इसके अंदर। अब हम अपना कीबोर्ड खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कि कीबोर्ड कैसा है। ये की होल्डर है, की होल्डर हम अपने लैपटॉप पर रख देते हैं। ये देखिए, लाजवाब गजब। इसकी की आवाज़ सुनिए। और ये मेटल है सारा, ये जल्दी से बेंड भी नहीं होगा, ये मेटल है सारा। सबसे बेहतरीन क्वालिटी है गेमिंग लैपटॉप के अनुसार। अब हम इसे ऑन कर रहे हैं। ये देखिए इसकी ऑन की फिनिशिंग। ये ऑन हो चुका है। प्लस इससे हम चला के देख रहे हैं, पूरा बढ़िया काम कर रहा है। और सबसे बेस्ट कीबोर्ड लगा मुझे ये अब तक का। ये इस तरह से की निकल जाती है इसकी, इस तरह से इसके अंदर ये होता है। आप इसे दोबारा लगा भी सकते हो सीधा उल्टा। ये नंबर 1 है। और ये सबसे बड़ी बात है, डस्ट प्रूफ है। इसके अंदर डस्ट रुके भी नहीं, और इसमें कोई बॉर्डर भी नहीं है। आप जैसे इसके अंदर धूल घुसेगी, आप यहाँ साइड से फूंक मारोगे या हवा करोगे, साइड से बाहर निकल जाएगा सारा।
और जो इसकी ये गेमिंग की है बहुत बढ़िया की है, बहुत सॉफ्ट है। अगर आप चलाओगे तो बहुत अच्छे से टाइपिंग होगी। आपको इसकी RGB चेंज करनी है तो फंक्शन के साथ एंड प्लग ऑन है, ऑफ है, होम है, इन सब मॉडल से आप ये चेंज कर सकते हो। RGB इतनी बढ़िया, इतनी खतरनाक, इतनी बेस्ट। इस कीबोर्ड के अलावा मुझे अच्छा कोई जल्दी से कोई लगा नहीं। इस बजट रेंज में ये कीबोर्ड सबसे बेस्ट है। अगर आपको किसी को कीबोर्ड ये लेना है तो मैं आपको लेने की सलाह देता हूँ कि आप ये कीबोर्ड ले लीजिए। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आज ही के लिए इतना। हमारे चैनल को ज़्यादा लाइक एंड सब्सक्राइब करें।